आपने कभी किसी जानवर को या पालतू पशुओं को ऐसे करते हुए देखा होगा। जानवर कभी कभी अपने दांत कीट कीटाते हैं या पीसते हैं, जैसे कि ये बंदर ही देख लीजिए। आखिर इसका कारण क्या है, तो आइए जानते हैं इस वीडियो में। पहला कारण है दांत दर्द या संक्रमण। अगर आपके पालतू जानवर के दांतों में कोई संक्रमण या कैविटी है तो वो अपने दांत पीसकर दर्द से राहत पाने की कोशिश कर रहा होता है। अगर आप ऐसा व्यवहार देखते हैं तो तुरंत ही वेट को संपर्क करें। दूसरा कारण है दांतों की गलत साइज या पोजीशन। कुछ जानवरों में जैसे खरगोश या गिनी पिग दांतों का ठीक से न बैठना या गलत दिशा में बढ़ना आम बात है, जिससे उन्हें चबाने में दिक्कत होती है और वे अपने दांत किटकिटाते हैं। तीसरा कारण है गैस्ट्रिक समस्या। कुछ जानवर विशेषकर बिल्ली और कुत्ते पेट में गैस या एसिडिटी होने पर अपने दांत किटकिटाते हैं। ये संकेत होता है कि उन्हें पेट में कोई तकलीफ हो रही होती है। चौथा कारण है तनाव या चिंता। जैसे हम इंसान तनाव में दांत किटकिटाते हैं, वैसे ही जानवर भी तनाव और चिंता के कारण ऐसा करते हैं। पालतू जानवरों को सुरक्षित और सुकून भरा माहौल देना चाहिए। पांचवा कारण है पोषण की कमी। अगर आपके पालतू जानवर के आहार में जरूरी पोषक तत्वों की कमी है तो वे दांत पीसकर या किटकिटाकर इस कमी को संकेत देते हैं। एक संतुलित आहार उन्हें स्वस्थ रखता है। तो दोस्तों, ये थे 5 स्वास्थ्य कारण कि क्यों जानवर दांत किटकिटाते या पीसते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, कमेंट्स में बताएं कि आपके जानवर कौन से कारण से दांत किटकिटाते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।